ताज्या घडामोडींसाठी स्वानंद न्यूजला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा उल्हासनगर शहरातील पाणी पुरवठा योजनेसाठी 126 सव्वीस कोटींचा निधी मंजूर झालाय आज अमृत योजनेअंतर्गत प्र पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांच्या हस्ते ऑनलाईन पद्धतीने उद्घाटन संपन्न झालाय यावेळी मोठ्या संख्येने उल्हासनगर शहरातील नागरिक आणि महापालिका अधिकारी उपस्थित होते उल्हासनगर शहर हे अवघे साडे तेरा किलोमीटर मध्ये वसलेलं शहर असून आठ लाखांपेक्षा अधिक लोकसंख्या या शहरात वास्तव्यास आहे शहरातील नागरिकांना सध्या रेग्युलर पाईपलाईन आणि ब्लू पाईपलाईन मार्फत पाणी दिलं जात आहे तरीही अनेक ठिकाणी पाणी टंचाई जाणवत असून महापालिकेवर दररोज पाणी संदर्भात आंदोलन होत आहेत आता या सर्व समस्या दूर होण्यासाठी तब्बल एकशे सव्वीस कोटी रुपये मंजूर झाले असून या निधीतून नवीन पाईपलाईन टाकणे पाणी टाकी दुरुस्ती किंवा नव्यानं बांधणे पाणी गळती थांबवणे तसेच नवीन पाईपलाईन टाकणे असे विविध कामं या योजनेतून हाती घेण्यात आली आहेत या संदर्भात महापालिकेने एकशे सव्वीस कोटींचा ठेका संबंधित कंपनीला देण्यात आला असून आजपासून कामाला सुरुवात करण्यात आली आहे या उद्घाटन प्रसंगी आमदार कुमार आयलांनी आयुक्त अजिज शेख शिवसेना उपजिल्हा प्रमुख अरुण माजी महापौर मीना जिल्हा अध्यक्ष प्रदीप शिवसेना शहर प्रमुख महाराज व मोठ्या संख्येने उल्हासनगर शहरातील नागरिक आणि महापालिका अधिकारी मोठ्या संख्येने उपस्थित होते आपण उल्हासनगर सिटी केली आहे अमृत योजना अंतर्गत एक पाणी पुरवठा डिस्ट्रीब्युशन योजना का आज यहाँ पर शुभारंभ हो रहा है भूमि पूजन हो रहा है जिसका भूमि पूजन माननीय प्रधानमंत्री महोदय इनके हाथों से अभी कुछ देर पहले हुआ है ऑनलाइन पद्धति से हुआ है इस योजना में 126 करोड़ रुपया खर्चा होने वाला है इसके अंतर्गत शहर में जहाँ जहाँ पानी की जो लाइन्स नई है या पुरानी हुई है उनको बदला जाएगा या नया ला, न, न, नई लाइन डाले जाएगी उसके अलावा कुछ हमारे जो रिज़र्वायर्स है जो टंकियाँ हैं वो पुरानी हुई है बहुत पुरानी हुई है लीकेज होता है पानी चला जाता है वेस्टेज होता है ऐसे चार टंकियों को हम नए से बनाएंगे और उसके अलावा पूरे शहर का मॉनिटरिंग किया जाएगा पूरे शहर का जो है सर्वे किया जाएगा और उसमें जो मीटर्स वाटर मीटर्स है उसको भी वहाँ पे बिठाया जाएगा इस इस तरीके के इसमें काम है और इसका वर्क आर्डर भी हमने दिया है एग्रीमेंट भी हुआ है एजेंसी के साथ और आज से ही इस काम को अपने सिटी में शुरू किया जाएगा और उसके अलावा पानी पुरोठा के लिए और भी जो कुछ उपाय योजना करनी ज़रूरी है वो भी हम कर रहे हैं आज के इस प्रोग्राम में हमारे सिटी के बहुत सारे आमदान महोदय भी हैं और बहुत सारे पदाधिकारी उप उपस्थित हु, हुए हैं इन सबका मैं आभार व्यक्त करता हूँ धन्यवाद ये, ये इसका जो ड्यूरेशन है दो साल का हमने रखा है और जैसा आपको पता है कि सीवेज ड्रेनेज लाइन का भी काम अपने सिटी में चल रहा है उसके अलावा और भी कुछ काम जैसे रोड्स के वगैरह बड़े पैमाने पर चल रहे हैं पूर्वी सिटी में विकास काम बहुत ज़्यादा पैमाने पर चल रहे हैं तो हमने दो साल का पीरियड इसमें रखा है लेकिन थोड़ा बहुत पीरियड इधर उधर हो सकता है लेकिन दो दो साल में हम करने के लिए कोशिश कोशिश करेंगे आज अमृत योजना जो उल्लासनगर में पाइपलाइन बिछाने का जो कार्य आज हमारे आदरणीय प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने रिमोट दबा के यहाँ का भूमि पूजन किया मैं उनका तह दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कर साथ साथ में हमारे आदरणीय चीफ मिनिस्टर एक नाथ राव शिंदे साहब का देवेंद्र फडनवीस साहब का अजीत दादा पवार का जिन्होंने इस उल्लास नगर के लिए इस साल के अंदर जब से अजीत शेख साहब आए हैं करीबन हमें नौ से हज़ार कोटी तक उल्लास नगर में डेवलपमेंट कामों के लिए चाहे अंडरग्राउंड का ड्रेनेज हो चाहे आज पानी की योजना है रस्तों के लिए या हर नगर सेवक को एक एक कोटी का फंड प्लस उसके अलावा काफी सारे फंड्स जो मिले हैं उल्लासनगर के विकास के लिए ऐसा हिस्ट्री में कभी नहीं हुआ है कि इतने सारे फंड्स कभी एट ए टाइम एक साल के अंदर मिले मैं हमारे आदरणीय चीफ मिनिस्टर देवेंद्र फडनवीस साहब और अजीत दादा का तय दिल से शुक्रिया अदा करता हूं जो उल्लासनगर में हमें हमेशा योगदान दे हेल्प करते रहते हैं धन्यवाद जय हिंद जय श्री राम आकाश शाह ने स्वान मीडिया उल्हास नगर ताज्या घडामोडींसाठी स्वानन न्यूजला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा